वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं अपने टॉयज की अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगी। पहले मैं अपने ब्रदर की टॉय अनबॉक्सिंग करूंगी। हमने उसके लिए ली एक जीप कार, पर ये उसी की चॉइस थी। वैसे भी बॉयज को बाइक्स एंड कार ही पसंद आती है। ये देखिए कितनी प्यारी सी कार है। जैसे कभी कभी मैं अपने भाई के टॉय से भी खेल लेती हूँ। मुझे भी बहुत ज्यादा कार्स पसंद है। उमर भी मेरे टॉय शेयर करता है, मैं भी उसके टॉय शेयर करती हूँ, क्योंकि शेयरिंग इज केयरिंग। अब कहीं उमर ये कार तोड़ ना दे। अब गर्ल को क्या पसंद है? डॉल, इसलिए मैंने अपने लिए एक डॉल ली है। अब देखते हैं इसमें क्या क्या है। ये है इसका बैट, जिसे मैं जोड़ूंगी। मैं तो मैट्रेस लगाना भूल ही गई। चलो मैट्रेस लगाते हैं। ओह वाह, बेबी का कॉट हो गया तैयार, वो भी पिंक कलर का। पिंक इज माय फेवरेट कलर। अब देखते हैं इसमें और क्या क्या है। इसमें है क्यूट सा बेबी। बेबी को हम बिठाएंगे कॉट में। इसमें एक बेबी फीडर, एक बेबी का प्यारा सा सितर भी है। बेबी का पॉटी ट्रेनिंग सीट। ये बेबी का क्यूट सा हेयर ड्रायर। बेबी कोम। अरे ये बेबी के तो बाल ही नहीं है। और ये बेबी की फीडिंग प्लेट। फॉक और स्पून। अब टाइम है इन सबसे खेलने का। Bye everyone. Please subscribe to my channel.